तो बढ़िया मोबाइल है, कोई शिकायत नहीं है। हाँ जी, आप इसके बारे में बताओ कि ये हमारा मोबाइल कैसा है, आपको यूज किया है, क्या फीडबैक है, कितने दिन से आप इसको यूज कर रहे हो, क्या इसका रिजल्ट मिला आपको? ये मोबाइल बहुत बढ़िया मोबाइल है जी। हाँ जी। और गाड़ी में कोई शिकायत नहीं आ रही जी। अच्छा जी। और कोई माइलेज वगैरह या कोई रुकावट है कुछ भी। कितने दिन से तो यूज कर मतलब कितने किलोमीटर निकाल देती है आपने यूज किया है? 2,500 किलोमीटर। 2.5-3 श्योर है? और कोई शॉर्ट वगैरह तो नहीं है, मोबाइल शॉर्ट आ रही हो या फिर मोबाइल खा रही हो गाड़ी? ठीक है, नाम क्या है जी अपना पूरा? दुकान का नाम क्या है जी? बाबा बुराना थोड़ा सो बालसमंद। बालसो। कितने